भाइयों जो डिफरेंस है वो दिखाता हूँ। एक बार दिखाना भाई, थोड़ी सी सर्वो की हालत दिखाना कि क्या है नए और पुराने में। ये देखो पूरा एकदम समाप्त हो गया है, इतना ज़्यादा कार्बन यहाँ पर डिपॉजिट हो रखा। और ये नया, इसमें प्ले दिखाना थोड़ा सा, प्ले कितना है सर्वो से। ये देखो यहाँ पर, और नए वाले में दिखाना मेरे भाई, हल्का सा भी प्ले नहीं है, एकदम परफेक्ट। डेल कंपनी का है ये। चलिए धन्यवाद।